शॉर्ट ई और लॉन्ग ई के बारे में बताती हूँ। जिन वर्ड को जल्दी से बोला जाए उसे शॉर्ट ई वर्ड कहते हैं, जैसे बेट, सेट, पेट, टेल, फेल, वेल। तो देखा, इन सभी वर्ड को जल्दी से बोला जाता है तो इसीलिए इन्हें शॉर्ट ई वर्ड कहते हैं। अब हम लोग लॉन्ग ई वर्ड को देखते हैं, जैसे सीट, मीट, फील, हील, नीड, लीड। तो आप लोगों ने देखा, लॉन्ग ई वर्ड्स में लिप्स जल्दी से क्लोज नहीं होते हैं। तो मैं आशा करती हूं कि आप लोगों को अच्छे से ये सब कुछ समझ आ गया होगा। इसको बार बार प्रैक्टिस करते रहिए